अरे बाप रे! दोस्तों पूरी स्टोरी को लास्ट तक देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। और दोस्तों लड़की के स्टोरी घर के पसंद बाहर आए रख तो देता लाइक है और और शेयर वहाँ जरूर पर एक करें। नकली सांप रख देता है। दरअसल ऐसा करने के लिए उसे बड़े तांत्रिक ने बताया होता है। तो लड़की घर से बाहर निकलती है तो सांप को देखकर डर जाती है और उठाकर प्लास्टिक फेंक का देती सांप है है। तो दोस्तों। देखती है वहाँ पर 2 अंडे होता है तो सोचती है नकली सांप के अंडे दोस्तों कैसे लाइक होगा? मेरे और पति शेयर ने शायद जरूर मजाक करें। किया होगा और अंडे को उठाकर लेकर चली जाती है और आमलेट बहुत ही बनाकर गजब आराम की से स्टोरी बैठकर है खा रही दोस्तों। होती है। तभी उसका पति आता है और कहता है आमलेट कहाँ से खा रही हो? तो लड़की कहती है तुमने ही तो गार्डन में अंडे रखे थे। तभी लड़की के पेट में अचानक दर्द होने लगता है तो लड़की कहती है जल्दी किसी को बुलाकर लाओ। तो आदमी जाता है तुरंत बुलाने। फिर कुछ दोस्तों ऐसा लाइक और होता है शेयर उसे जरूर देखने करें, से पहले बहुत ही मेरे प्यारे इंटरेस्टिंग भक्तों स्टोरी है वीडियो को दोस्तों। लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम लिख देना। जिसके बाद आदमी तांत्रिक को बुलाकर लाता है तो काफी मेहनत के बाद तांत्रिक लड़की को ठीक कर देखिए देती है। दोस्तों क्या हुआ।